नमस्कार। रसोई मेरी तुम्हारी में आपका स्वागत है। मैं सुषमा त्यागी आज बनाने जा रही हूँ बेसन के लड्डू इन माइक्रोवेव। बेसन के लड्डू खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं और इन्हें बनाना बहुत ही आसान है, खास करके माइक्रोवेव में। तो चलिए देखते हैं इन्हें कैसे बनाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाल बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को दबा करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको मिल सके मेरी रेसिपी सबसे पहले। थैंक यू। बेसन के लड्डू बनाने के लिए मैंने ये आधा किलो बेसन लिया है, आधा किलो बूरा और आधा किलो देसी घी। वेट में ये सब कुछ बराबर है। अगर हम किसी कटोरी से नापना चाहें तो 2 कटोरी बेसन, 1 कटोरी बूरा और 1 कटोरी घी। इन सबको हम मिक्स कर लेंगे एक बड़े बाउल में अच्छे से। ये देखिए इस तरह से तीनों चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया है काफ़ी अच्छी तरह से। अब हम इन्हें माइक्रोवेव में रख देंगे 3 मिनट के लिए। 3 मिनट के लगा देंगे माइक्रोवेव। 3 मिनट हमारे हो गए हैं। अब देखते हैं। हम इसे बाहर निकाल लेंगे और अच्छे से फिर से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसे हम फिर से 3 मिनट के लिए माइक्रोवेव में रख देंगे। और इसी तरह से हम इसे 3 बार माइक्रोवेव में रखेंगे 9 मिनट के लिए और फिर 2 मिनट के लिए। मैंने कुल 11 मिनट इसे माइक्रोवेव में रखा है और ये देखिए मेरा बेसन बिल्कुल अच्छी तरह से भुन गया है। अब मैं इसे थोड़ा ठंडा होने दूंगी और फिर इसके अंदर इसे पूरा मिलाऊंगी। ये देखिए कितना अच्छा भुना, एकदम गोल्डन ब्राउन हो गया। इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अगर हम कढ़ाई में भूनते तो इस तरह से नहीं भूनता, नीचे से लग जाता या काला हो जाता। और इसके अंदर हम कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। जितने भी ड्राई फ्रूट्स आप डालना चाहें आप डाल सकते हैं। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने इसे भूनते हुए भी डाल दिए थे। और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। बेसन हमारा ठंडा हो गया है और हम इसे बड़े बर्तन में कर लेंगे। मैं इसमें इस परात में कर लेती हूँ। ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा और इसमें बूरा भी हमें आसानी से मिला लेंगे। हम बूरा की जगह पिसी हुई चीनी भी इस्तेमाल कर सकते हैं और देसी घी की जगह वनस्पति या रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसे मिला लिया है। अब मैं इसमें बूरा मिला के अच्छे से मिक्स करूँगी। गांठें नहीं रहनी चाहिए। मैंने बूरा को छान लिया था। अगर आपके बूरा में गांठें हैं तो आप इसे छान लें और इसे अच्छे से मिला लें। अभी ये गर्म है। गरम गरम हम लड्डू बनाएंगे तो अच्छे बनेंगे। ठंडे होने पर थोड़ा ज़्यादा दबाना पड़ेगा हमें। और ये देखिए मेरे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। मैं इनके लड्डू बना लेती हूँ। जितना बड़ा लड्डू आप बनाना चाहें आप उतना बड़ा बना सकते हैं। थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेंगे और इस तरह से दबा लेंगे। बिल्कुल रोल कर लेंगे इन्हें। और हम चाहे तो इस तरह से दबा कर थोड़ा डिजाइन भी बना सकते हैं। ये काफ़ी अच्छे लगते हैं। और लड्डू बना लेते हैं इसी तरह से। ये देखिए मैंने सभी लड्डुओं को बना लिया है। अब हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लेंगे। मैंने बादाम लिए हैं और इनसे हम इन्हें गार्निश कर देंगे। आप पिस्ता वगैरह से भी गार्निश कर सकते हैं। और देखिए हमारे लड्डू बन करके तैयार हो गए हैं और इन्हें बनाना भी कितना आसान है। प्लीज़ रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। देखने के लिए थैंक यू।